नॉलेज राइज चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तों आज की में बात करने आ रहे हैं कि पाउंड अपडेट के बारे में, जो कि आपका आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम 2022 के रिगार्डिंग दोस्तों जो आपका लेवल 5 जो आपका एग्जाम है उसका जो टाइपिंग टेस्ट जो है दोस्तों होना है, उसके रिगार्डिंग जो डिस्कशन करेंगे। जो आपका जो टाइपिंग टेस्ट हुआ है उसका जो रिजल्ट है उसके बारे में जो है कैंडिडेट पूछ रहे थे कि हमारा जो रिजल्ट है उसके रिगार्डिंग थे क्या लेटेस्ट अपडेट है। जो भी कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट दे के आए हैं तो उनके द्वारा जो है कमेंट के माध्यम से पूछा जा रहा था कि हमारा जो रिजल्ट है उसके रिगार्डिंग थे ये लेटेस्ट अपडेट क्या है। तो उसके रिगार्डिंग जो है डिस्कशन करेंगे कि जो भी हमें अपडेट मिला दोस्तों उसके अकॉर्डिंग हम आपका जो रिजल्ट है उसके बारे में बताएंगे कि कब तक जो आपका रिजल्ट है वो आने की पॉसिबिलिटी है। लेकिन दोस्तों उससे पहले हम आपको बता दें कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने से होगा आपको मर्तबा डाली गई कोई भी न्यू वीडियो की प्लस आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम 2022 के रिगार्डिंग हर अपडेट आपको इस चैनल पर देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना देर के शुरू करते हैं आज की नई वीडियो। तो यदि हम बात करें आपके आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम लेवल 5 के टाइपिंग टेस्ट के बारे में, जो कि बहुत से घंटे पूछ रहे हैं दोस्तों, हम आपको बता दें कि हमें जो अपडेट मिला उसके अकॉर्डिंग जो आपका रिजल्ट है वो बहुत जल्दी आज तो बहुत जल्दी आपका जो टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट है वो जारी हो जाएगा। यदि हम बात करें कि अपडेट के अकॉर्डिंग कब तक जो आपका रिजल्ट है वो आने की पॉसिबिलिटी है, तो दोस्तों अपडेट के अकॉर्डिंग यही कहा जाता है कि आपका जो रिजल्ट है वो दोस्तों इसी वीक का यहाँ दोस्तों जो आपका नेक्स्ट मीन्स है जो कल आपका मंडे है, तो मंडे से लेकर जो आपका नेक्स्ट वीक आने वाला है उसमें पूरी पॉसिबिलिटी है कि उसके अंदर जो आपका रिजल्ट है वो आने की पूरी संभावना रहेगी नेक्स्ट वीक। तो दोस्तों यही थी लेटेस्ट अपडेट आपके रिजल्ट के रिगार्डिंग। और दोस्तों जब भी फ्यूचर में कोई न्यू अपडेट आएगी तो हम आपको समय समय पर वीडियो के माध्यम से सूचित करते रहेंगे। तो यही थी लेटेस्ट जानकारी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलता है किसी अगली वीडियो में, नई अपडेट देखते हो।